एक शांत जंगल में टोटो नाम का कछुआ रहता था, जिसे रंगों से बहुत प्यार था। एक दिन तेज बारिश के बाद आसमान फीका लग रहा था। पक्षियों ने फुसफुसाकर कहा, इंद्रधनुष गायब है। टोटो ने मदद करने का निश्चय किया। वह अपनी पीठ पर रंगों के छोटे बर्तन रखकर सबसे ऊंची पहाड़ी पर चढ़ गया। धीरे धीरे उसने लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला और बैंगनी रंग आसमान पर बना दिए। सूरज निकला तो रंग चमक उठे। जानवर खुश होकर बोले, टोटो ने इंद्रधनुष बना दिया। तब से टोटो का इंद्रधनुष जंगल की खुशी बन गया।